इंडिया अभी दूसरे देश को अपना औकात दिखा पाएगा। इंडिया को अभी 5G फाइटर जेट मिलने वाला है। जैसे फोन में 2G 3G 5G होता है, उसी तरह जेट में भी 2G 3G 5G होता है। अभी 5G जेट सिर्फ 3 देश के पास है। वो 3 देश है अमेरिका, रसिया और चाइना। जैसे अमेरिका के पास है F-22, चाइना के पास है J-20 और रसिया के पास है Su-57 और बाकी देश के पास है 2G 3G और 4G। 5G नहीं है। अभी क्या हुआ, इंडिया अपने घर में ही अपने कंपनी के साथ ही, जैसे ही टाटा एडवांस सिस्टम, अदानी डिफेंस सिस्टम, ये 5G फाइटर जेट को डेवलप करने वाला है। 4G और 5 में डिफरेंस है कि 5G AI से चलता है और तो और इसके अंदर एक कंप्यूटर दिमाग है। और एक बात, ये फ्यूल कम खाता है। मेन बात तो ये है, ये 1-2 साल में नहीं बना, 6 से 7 साल लग गए। शुरुआत करा, यही बड़ी बात है।